भाई लोग हम निकल पड़े हैं सासाराम से। अभी सुबह 5 समथिंग कुछ बाकी है, 5:35 ऐसा कुछ, 5:30 बज गया। तो आज निकलने में थोड़ा लेट कर दिए है, इसलिए देखिए कितना कोहरा है आज। और इधर तो आज टेम्परेचर भी 7-8 आ गया है, ठंडा इतना ज़्यादा है। अभी रोड में चलना है ना तो मुश्किल है बहुत, क्योंकि गाड़ी बहुत चलती है रोड में, तो इतना कोहरा में जाने का थोड़ा लेट होने दो। 1 घंटा लेट हो जाएगा तो इसमें क्या फ़र्क पड़ेगा, शाम तक हम खींच लेंगे। क्योंकि हमारा जो अभी टारगेट है ना वो थोड़ा 50 का नीचे है, तो क्योंकि उधर जाके एक सिटी मिलेगा रहने के लिए। क्योंकि हम लोग पहले देखते हैं मैप में किधर सिटी है, जाने के उधर रह सकता है क्या नहीं। तो सासाराम में बहुत कोहरा है आज, इतना दिख नहीं रहा है, मतलब 100 मीटर दिखना मुश्किल है इतना। जय श्री आराम। सासाराम एकदम मेन सिटी में हम लोग रुके थे, तो सासाराम देखो कितना कोहरा है, रोड पूरा एकदम अंधेरा हो गया। हमको लगता है आके से ज़्यादा कैमरा से दिख रहा है ना, देख आके थोड़ा कम दिख रहा है, कोहरा ज़्यादा लग रहा है ऐसा कुछ, लेकिन कैमरा में दूर तक दिख जा रहा है। बहुत बहुत अंधेरा अंधेरा एकदम होके रखा है। अभी तो এখন সকাল 6টা বাজে, সকাল 6টার মধ্যে এত কুয়াশা হয়েছে, রাস্তায় লোকজন অনেক কম। এটা একটা মানে সিটির মধ্যে ঢুকেছিলাম, তো সামনে 5 কিলোমিটার গেলে পরে তাহলে আমরা ই পেয়ে যাব, হচ্ছে হাই রোড পেয়ে যাব। তোরা পারবি না, আমি পারবো। মানে কি বলবো, এত কুয়াশা আজকে সব থেকে খতরনাক কুয়াশা আমাদের এই কয়দিনের মধ্যে মনে হচ্ছে। তা দেখা যাক সামনে যাই হাই রোডের কি অবস্থা। হাই রোডে যদি এরকমই হয় তাহলে আর এরকম ডবলে হাঁটা যাবে না। এটা হচ্ছে সাসারাম, সাসারাম সিটি, খুব ভালো অবশ্য, জমজমাট বিশাল। এখানেও প্রচুর লোকের মানে আমাদের সাপোর্ট, সবাই বিশাল ভালোবাসা। অমাইক, এসব একটা তুলনা হয় না, কি বলবো, এইসব বেরোলে পারে পায়ের ব্যথা আমার হয়েছে, কিন্তু আমার না পায়ে ফুসকা পড়েছে অনেকগুলো, ওইগুলো কোনো ব্যাপার নয়। জয় সিয়ারাম আঙ্কেল। দিয়ে এবার হচ্ছে আমার পায়ে হচ্ছে নিচে পায়ের পাতাটা ওইখানটা একটু মানে হাঁটতে গিয়ে হয়তো হট করে মচকা খাওয়ার মতন হয়ে গেছে, তো ওইটাই আমার মানে মেন একটু কমজোরি করে দিয়েছে। কখন কি করে লাগলো হট করে কি জানি, বুঝতে পারছি না। দিনে 2-3 বার করে তো স্প্রে মারছি, তারপরেও ব্যথাটা করেই যাচ্ছে। এবার একদিকে আমাদের প্লাস পয়েন্টটা কি আছে, এখান থেকে সাসারাম থেকে মনে হয় যত সম্ভব আমি কালকে দেখেছিলাম 270-275 কিলোমিটার বাকি আছে। তা আমাদের এখনও যা টাইম আছে, আমরা যদি এই হিসাব করেও চলি আমরা 19 তারিখের মধ্যে আমরা চলে যাব। তা আমাদের আর একটা পার্টনার ছিল যে আর কি ঝাড়খণ্ডের থেকে মানে এসছে, ওরা বিহারেই ওদের সাথে আমাদের দেখা। তা ওরা বলছে যে ইতনা জলদি যাকে ক্যা করেগা ভাই, 19 তারিখ কো তো হাম পৌঁছনেই বলা হয় জিতনা স্পিড মে যা রা হ্যায়। তো হমনে বলা ঠিক হ্যায়, তো আজ থোড়া স্লো কর দেতে হ্যায়। তো স্লো করনে সে বিনা কুছ ফায়দা নেই হোগা, ক্যোঁকি ইতনা বড়া বড়া গ্যাপ দিখ রা হ্যায় ম্যাপ মে, আগর রুকনে কা জাগা নেই মিলেগা তব ক্যা করেঙ্গে। তো ও ভাই নে বলা যে দেখ রুকনে বালা ইয়ে কোই বড়ি বাত নেই হ্যায়, হম কবি ভি কাই বেরে ভি রুক সকতে হ্যায়, জাগা ভি কর সকতে হ্যায়, RSS বালা কো পকড় কে উন লোগো সে হম লোগ হেল্প লে হি সকতে হ্যায়, হামারা পিছে বহুত আদমি হ্যায়। তো হম বলা ঠিক হ্যায় দেখতে হ্যায় চলো। তো ও অভি তক ঘর সে নিকলা নেই, জিধার ঠহরে থে তো উধার সে নিকলনে কা বাদ ও ফোন নম্বর লে লিয়া, ফোন করেগা বলা বলা তুম আতে রহো, মতলব জাতে রহো, হম তোমারা পিছে আতে রহে, তুম জব রেস্ট লোগে তব তক হম পকড় লেঙ্গে। বলা ঠিক হ্যায় জয় সিয়ারাম। ইয়াহ পে হ্যায় না এক ছোটা বালা পুল মিলা, লেকিন কিতনা স্পিড মে পানি যা রা হ্যায়, অর ইতনা কোহরা হ্যায় আজ। জয় সিয়ারাম। পশ্চিম বঙ্গাল সে? পশ্চিম বঙ্গাল সে। হ্যাঁ
हाँ थैंक यू। देखा कितना लोगों का शाबाशी मिल रहा है और हर आदमी एक ही बात पूछेगा जो कितना आदमी थे और हम बोलेंगे हम दो थे सरकार दो, उधर जाके बोलेंगे दो थे हम, दो ही आ गए हम वर्धमान जिला से, बस घर से निकला और जय सियाराम बोला चलो। अभी सुबह 6 का ऊपर बज गया, अभी हम लोग जब अयोध्या पहुंच जाएंगे ना, और सबको पता है, पूरा दुनिया को पता है, दुनिया को पता है ये बात, अयोध्या में सरकार बैठ रहा है हमारा, और सरकार के पास जब हम जाएंगे तो सरकार पूछेगा हम लोगों को जे तुम कितने आदमी थे, तो हम बोलेंगे हम दो भाई थे सरकार, और पश्चिम बंगाल से पूर्वस्थली से हम आ गए आपके पास आपके दर्शन के लिए, तो हमको क्या शाबाशी मिलेगा, वही जाके देखते हैं शाबाशी मिलता है या कुछ और। जय सियाराम। सासाराम से अंकल ये जगह का नाम क्या है? सुबह बोलेगा सासाराम पड़ता है, रोता सासाराम पड़ता है। सासाराम से हम अभी आए हैं, घर से चल के है, तो हम राम जी के पास जा रहे हैं अयोध्या में। अब 24 के आए हैं, 22 को भीड़ लगेगा, 22 को भी पब्लिक का अलाउ नहीं है, नेता सब लोग को अलाउ है पब्लिक का, लेकिन हम ठान लिए हैं जाएंगे, बस अभी जाना है, बस जाना है। हम पश्चिम बंगाल से आए हैं, वर्धमान जिला से, वर्धमान से हाँ, पैर से चल के एकदम पैदल है हाँ, 5 तारीख सुबह निकले एकदम, ठीक है। जय सियाराम, जय सियाराम। इधर एक लॉरी पकड़ा गया, उसको भी पकड़ के लेकर आया, दोनों को एक लॉरी आर्मी लोगों ने पकड़ा, देखो देखो ये है लॉरी वाला का रिएक्शन, कुछ तो है, खड़ा होने के लिए बोला था, सबने मार रहा है, एक आदमी को पकड़ भी लिया, उधर से दौड़ के चला गया था उधर पेट्रोल पंप का, उधर पकड़ के लेके आया, चल चल ठीक है। देखो ये बिहार पुलिस ने पकड़ा है, शायद कुछ हुआ है या कुछ रह गया लॉरी में, कुछ तो हो सकता है, आर्मी ने पकड़ा है, वो लॉरी छोड़ के ना बहुत जोर से भाग रहा है, ड्राइवर तो भाग गया लेकिन जो साइड वाला खलासी होती है उनको पकड़ लिया गया है, उधर पीछे जाम लग गया, बहुत पीट रहा है लाठी से, इतना ठंडा से, मतलब इतना ठंड में इतना जोर जोर से मार रहा है, बहुत जोर से, मेरे आँखों का सामने हुआ है ये चीज़ एकदम, मतलब क्या बोले, 3-4 आर्मी एक बार वो लाठी लेके मार रहा है, एक बार दूसरा ने मार रहा है, सर कुछ तो गलत किया है इसलिए मार रहा है, चलो कोई ना, हम रास्ते में मिला था इसलिए थोड़ा सा शूट कर दिया, देखते हैं आगे क्या होता है। अभी ये 5 तारीख से आज फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ दिखने को मिला है ये बिहार में, बिहार जो चेक पोस्ट पड़ता है ना, मतलब कौन सा वाला ये तो मुझे मालूम नहीं, हम लोग सासाराम से छोड़ के आए ना, सासाराम से छोड़ के आने का बाद जो चेक पोस्ट मिलता है वहीं पे हुआ ये घटना। अभी बज रहा है कितना भाई, देखना टाइम 7:30 बज गया है, 7:30 बजने का टाइम में ऐसा हुआ है, तो रिएक्शन कुछ अलग ही था, मेरा तो दिल घबरा रहा था, आंखों का सामने ऐसा हो गया ना, मतलब कभी देखा नहीं, सुना है फिल्म में देखा है, आज लाइव में देख भी लिया, ठीक है चलो जय सियाराम, जो होता है अच्छे के लिए होता है। पीछे एक अभी देखा ना एक्सीडेंट के बारे में क्या क्या हो गया, तो एक ट्रैक्टर वाला भैया से पूछा था, तो भैया पीछे ऐसा ऐसा हुआ है, क्या हुआ, ट्रैक्टर वाला खड़ा था तो बोल रहा है ये एक आर्मी का गाड़ी है, और लॉरी में है ना बालू था रेती, तो रुकने के लिए बोला था, रुका नहीं, आकर सीधा पीछे ठोक दिया, इसलिए दूसरा गाड़ी आके उसको पकड़ लिया, इसलिए ऐसा पीट रहा है, तो ये बात भी सही है, रुकने के लिए बोला है, गलत हो या जो भी हो, पीछे चेक पोस्ट भी था तो रुकने के लिए बोला है, रुका नहीं तो अभी तो पीटेगा ही ना,
मार खाने का काम किया तो मार तो खाएगा ही। कूट दिया मेरे तरफ से भी सर, एक और मार देना। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। जो गलत करेगा उसको ऐसा ही पीटना चाहिए, सुबह हो या रात हो। मेरे तरफ से अच्छा किया। सासाराम से चल पड़े थे हम लोग, अभी इधर थोड़ा 2 मिनट हुआ बैठा है। तो देखो हम दोस्त से अभी फिर से और एक भैया को मिल गया। भैया आपका घर कहाँ है? उड़ीसा। उड़ीसा से अब साइकिल से जा रहे हैं। कितना दिन होगा? हो गया 7 दिन हो गए। 7 दिन। कितना तारीख को निकला? 5 तारीख। 5 तारीख को हम भी 5 तारीख को 5 तारीख एकदम सुबह मॉर्निंग में निकल गए। और ये भैया भी मिल गया फिर से रास्ते में, और भैया का साथी भी। तो हम 2 से फिर 5 हो गए। और हमारे साथ में जो था ना, हाँ वो तो वो ब्रिज का उधर कल बोला था ये उधर था, तो उधर से सुबह मेरे को फ़ोन किया। अभी फ़ोन करने के बाद बोला मेरे से ना और चला नहीं जा रहा है, तो मैं थोड़ा हेल्प लेके स्टेशन पहुंच गया। तो स्टेशन से अभी बोल रहा है कि ट्रेन में जाएगा। हम बोला हाँ तुमसे चल नहीं पा रहे हो तो ट्रेन में ही जाओ। देखो अभी उनका एज भी थोड़ा ज़्यादा था, ज़्यादा एज ज़्यादा है बहुत ही, और हम लोगों का साथ चलना उनका बहुत ही मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। तो हम लोग 1 दिन 2 दिन हमारे साथ में बहुत अच्छे से चले थे, लेकिन कल से और नहीं हो पा रहा है। पहले तो एकदम सुबह मॉर्निंग में ही वो लिप लिया था, बोला था पिछले वीडियो में हमने, तो अभी आज से तो उसका साथ पूरा कांटेक्ट काट गया। तो देखते हैं बाद में फ़ोन करके क्या बोल रहा है, किधर है। हम रात को या सुबह को एक बार बात कर ही लेते हैं उनका साथ। जय सिया राम। देखो हमारे साथ और एक भाई जुड़ गए हैं, ए नवादा से। जी सर, मेरा नाम संदीप सनातने हुआ मित्रों। हाँ मैं अभी लगभग यहाँ कुदरा पहुँच चुका हूँ, और हमारे साथ ही भैया लोग भी मिल गए हैं जो कि पश्चिम बंगाल से हैं। पश्चिम बंगाल से हम दोनों भाई हैं, एक साथ में आ रहे हैं। तो आते आते थोड़ा बहुत हम लोग भी शूट कर लेते। और एक बाबा जी है वो पीछे आ रहा है, दूसरा और एक भैया मिल गया, बोल रहा था ये भी मतलब हेल्प करने के लिए। तो रास्ते में ऐसा हम लोगों को बहुत मिल रहा है हेल्प करने के लिए। तो हम लोग अभी 3 हो गए, एक अकेला था, तो अभी हम 2 थे 2 से अभी 3 है। हम लोगों का ज़्यादा रास्ता बाकी नहीं है, हमारा टारगेट पूरा होने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा मतलब हमारा 20+ ऐसा कुछ बाकी है आज का। तो हम लोग एक दिन में मतलब 50 तक तो हम क्रॉस करते हैं। कल सिर्फ नहीं किए थे, कल 46 तक किए थे, आज देखते हैं कितना होते हैं। तो उधर जाके पूरा अपडेट देते हैं, और रास्ते में जाते जाते और भी बोलेंगे और क्या क्या भैया का नाम, किधर से आए हैं, कौन सा जिले से, सब बताएंगे। हम लोगों को ये अंकल मिला है रास्ते में, और ये अंकल ये रास्ते जगह का नाम क्या है आप बताइए। कुदरा है, और कुदरा सासाराम और मोहनिया के बीच में एक जगह है। सासाराम से हम चले हैं आज, सासाराम से करीब 30 किलोमीटर है, और उसके बीच की जगह है। काफ़ी नेशनल हाईवे 2 पे अभी हम लोग चल रहे हैं। भाई लोग पैदल चल रहे हैं, मैं अपनी कार से आया, मैं देखा भाई लोगों को, मैं रुका। ये बाइक तो देखा है, ये बाइक को हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 किलोमीटर पहले मिला हम लोगों को। अरे है ना, मैं अकेला चलता रहा, कारवा बनता रहा। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। जय सियाराम, जय श्री राम, जय श्री राम।